गाइस, आपका स्वागत है न्यू भारत रेडिएटर हमारे चैनल में। आप ये देख रहे हैं, ये 1618 टाटा में BS6 मॉडल में न्यू आया है, जबकि ये पहले मैन्युफैक्चर हो चुका है लीलैंड यू ट्रक में, जिसको 22 इंची के नाम से जानते हैं। ये हमारे पास अवेलेबल है बेस्ट क्वालिटी में, हाई क्वालिटी में है ये, और वेट वगैरह भी अच्छा है इसका। इसमें सबसे ज़्यादा अभी डिमांड की भी चलती है और बहुत सारे जनी को ये बहुत महंगा परचेस होता है। हमारे पास इसको आपको बेस्ट डील देंगे हम। आप कितनी भी क्वांटिटी हमारे से ऑर्डर कर सकते हैं।